दिए ये। और यहाँ पे देखिए बारीकी से ये क्या कर रहे हैं कि एक एक मोटर में कार्ड लगाने का काम कर रहे हैं। देखिए इस तरह से एक BLDC पंखे का निर्माण होता है। यहाँ पे BLDC पंखा भी बन रहा है, इंडक्शन भी बन रहा है, और एक दो मॉडल में नहीं 24 मॉडल में बन रहा है। चाहे 36 इंच हो, चाहे 48 इंच हो, चाहे 56 इंच हो, यानी 900, 1200, 1400 ये सारे mm का पंखा यहाँ पे बन रहा है, बड़े तादाद में बन रहा है। चाहे वो लिक्विड पेंट में हो, चाहे पाउडर कोट में हो, 27 कलर, 13 कलर है ना, 24 मॉडल 13 कलर में बन रहा है। और आने वाले जो 1 महीने के बाद आप देखेंगे यहाँ पे टेबल फ़ैन, AP फ़ैन, पेडेस्ट्रियल फ़ैन, उसका भी निर्माण चालू हो जाएगा। अभी धीरे धीरे करके अभी डाउन रोड बनाने का भी मशीन आ गया है, जहाँ पे पंखे का डाउन रोड भी यहाँ बनेगा। असल में रॉ मटेरियल